जिस वीडियो में मैंने SSD की अनबॉक्सिंग की थी उसमें मैंने दिखाया था कि मैंने एक SSD लिया है जिसको मैं अपने लैपटॉप पे लगाऊंगा। तो चलिए आज उसी को कंटिन्यू करते हैं और अपने इस लैपटॉप में मैं वो SSD आपको लगा के दिखाता हूँ कि आप किस तरह से अपना SSD लैपटॉप में लगा सकते हैं। तो ये मेरा SSD है जो मैंने अभी परचेस किया है 1100 रुपये में। तो इसको मैं करता हूँ और सबसे पहले लैपटॉप मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए बहुत सारे लैपटॉप में हार्ड डिस्क अलग अलग जगह से लगे होते हैं। ये नॉर्मल बहुत ईजी खुलता है, किसी किसी में पूरे बैक पैनल खोलना पड़ता है। तो देखिए मैंने बैटरी इसकी ऑलरेडी निकाल के रखी हुई है। ये इसकी बैटरी है, ये कुछ इस तरह से लगा रहता है। तो सिंपली आपको इस नॉब को इस तरह से खिसकाना रहता है और इस बैटरी को बहुत आराम से निकाल लेना होता है। इसके बाद ये देखिए यहाँ पर एक स्क्रू है, इसको ओपन करना है। ये स्क्रू ड्राइवर से इसको ओपन करना है और इसको उठा के इस तरह से खींच लेना। देखिए बहुत आसानी के साथ निकल गया। यहाँ पर ये रैम है और ये वाईफाई मॉड्यूल है। इसके बाद एक और स्क्रू आपको यहाँ मिलेगा, इसको भी ओपन करना है। देखिए ये भी बहुत आसानी के साथ बाहर हो गया और ये अपना पुराना हार्ड ड्राइव इसमें इंस्टॉल है। तो सबसे पहले इसको रिमूव करना है। तो देखिए यहाँ पर 4 स्क्रू मिलेंगे, 1 2 और ये 3 और ये 4। तो इनको खोल लेना है पहले। बस एक स्क्रू ड्राइवर से आपका पूरा काम हो जाएगा। तो बस इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि इसको कहीं और न गिर के नीचे अंदर ना फंस जाए। तो आप बहुत ही सावधानी से इसको खोलेंगे। और ये देखिए निकल चुका दूसरा। इसी तरह से बाकी 2 स्क्रू मैं खोल लेता हूँ। ये बच्चा हो सके तो अगर आपके पास चिमटी हो तो चिमटी अपने पास ज़रूर रखें, वो आपकी बहुत हेल्प करने वाला है चिमटी यहाँ पर। तो ये 4 स्क्रू ओपन हो चुके हैं। इसके बाद इसको इस तरह से उठा लेना है। देखिए और बहुत सारे लैपटॉप में ये आगे स्लाइड होता है, ये आगे खिसका के इसको निकालते हैं। वो अपने हिसाब से देख लें कि आपके लैपटॉप में ये किस तरह से निकलेगा। तो ये इस तरह से निकल रहा है। इसके बाद देखिए यहाँ पर ये इसका कनेक्टर लगा हुआ है। तो इसको ऐसे पकड़ के धीरे धीरे इसको खींच लूँगा। देखिए लैपटॉप अपना जो ये हार्ड ड्राइव है ये बाहर आ चुका है। अब इसकी केसिंग हमें खोलनी पड़ेगी। यहाँ पर भी देखिए 4 स्क्रू लगे, इसको थोड़ा किनारे कर लेता हूँ। इसको किनारे करते हैं। और देखिए 4 स्क्रू यहाँ पे खुल चुके हैं। अब इसको इस तरह से बाहर कर लेना है। अब आपको देखना है कि लगा किस तरह से था। जैसे देखिए ये पोर्ट इस साइड था इसमें, तो सिंपल सा ऐसे उठा के मैं रख देता हूँ इसको और ये हार्ड ड्राइव उठा के इसमें फिट कर देता हूँ। तो बिल्कुल फिट आ जा रहा है। जो 4 स्क्रू आपने उसमें से निकाले थे वो आपको यहाँ पर लगा देना है। इस तरह से बाकी के दोनों भी फिट कर देने हैं। तो देखिए इस तरह से ये 4 स्क्रू मैंने ये 4 स्क्रू इसमें सेट कर दिए, 1 2 और ये 3 4। तो अब इसको लगाने के बाद आपको फिर से अपना लैपटॉप लेना है और उसी पोजीशन पर रखना है। और ये देखिए यहाँ पर आपको ये पोर्ट दिखेगा। इस पोर्ट में आपको पहले इसको अटैच कर देना है। ये देखिए ये लग गया। इसके बाद फिर से आपको ये हार्ड डिस्क इसकी पोजीशन पे रखना है सही से। ये देखिए इसके बाद फिर से वो जो आपने 4 स्क्रू खोले थे वो बहुत ही सावधानी से इसमें आपको लगा देना है।
दोस्तों इस तरह से मैंने इसको अच्छे से फिक्स कर लिया है। हम इसका कवर पैक करेंगे। आप हो सके तो एक बार इसको टेस्ट कर लें, इसके बाद इसका कवर पैक करें। तो फिलहाल मैं भी पैक कर देता हूँ। इसको भी लगा के इस तरह से प्रेस कर देना। देखिए अच्छे से बैठ गया है। अब इसके बाद इसमें बैटरी इंस्टॉल करनी है, और बैटरी इंस्टॉल करने का तरीका इस तरह से देखिए, यहाँ पर इसको रखना है और प्रेस कर देना। देखिए ऑटोमेटिक लॉक हो गया। तो अब इस तरह से अपने लैपटॉप में एक नई हार्ड SSD इंस्टॉल कर सकते हैं। अभी अब इसको जो अगर मैं रन करूँगा तो ये पूरा ऑन नहीं होगा, क्योंकि इसमें भी कुछ भी इंस्टॉल नहीं है विंडो में, सॉरी इस लैपटॉप में कोई विंडो इंस्टॉल नहीं है। तो मुझे इंस्टॉल करना पड़ेगा, इसके बाद ही ये रन होगा, इसमें कोई सॉफ्टवेयर रन हो पाएगा। तो आपने देखा कि किस तरह से मैंने कुछ ही मिनटों में इसमें एक नया SSD इंस्टॉल कर दिया। अब इसमें अगला जो प्रोसेस होगा वो विंडो इंस्टॉलेशन का होगा, कि इसमें अब मुझे एक विंडो इंस्टॉल करना पड़ेगा जिससे मैं इसको चला पाऊँ। तो अगर आपको विंडो इंस्टॉलेशन सीखना है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि उस टॉपिक पर भी एक वीडियो बनाना है, तो मैं एक विंडो इंस्टॉलेशन में भी वीडियो बना के और अपलोड कर दूँगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, ऐसे कंटेंट के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।